हमेशा मेरी आवाज को सुन के नहीं लगता कि मुझे ना बचपन का खुमार चढ़ गया है। जी हाँ, कई बार लोगों पर ऐसा जुनून सा सवार हो ही जाता है। अब राजवंश परिवार को ही ले लीजिए, ये रिश्ते हैं प्यार के राजवंश परिवार को भाई डांस का बुखार और खुमार चढ़ गया है, और वो भी रात के 2:30 बजे। देने वाला जब भी देता है छप्पर फाड़ कर देता है, फिर चाहे दुख हो या खुशी। राजवंश परिवार में खुशियां एक बार फिर से लौट आई है और इनकी खुशियां इस बार दुगनी तिगुनी नहीं बल्कि चौगुनी हो गई है। माँ का प्यार इन्हें बेहिसाब मिला तो वहीं ये 2 भाई फिर मिले और फिर मिस्टी और अबीर की शादी भी तो तय हो गई है। तो इस मायने से देखा जाए तो खुशियाँ ही खुशियाँ है ना। तभी तो घर के सारे जेंट्स आज यहाँ पर पार्टी कर रहे हैं, वो भी रात के 2:30 बजे। सब फुल मस्ती के मूड में हैं और बॉनफायर चल रही है घर में। बहुत टाइम बाद सब ऑर्गेनिकली खुश हैं और दिल से खुश हैं। अब राजकोट में अच्छी खासी ठंड पड़ रही होगी इस समय, तो ऐसे में बॉनफायर के पास डांस करने का अपना अलग ही मजा होगा, क्यों भाई? बस सब ठीक हो गया है, दोनों भाइयों में जो जितने भी डिफरेंसेस थे वो सॉर्ट आउट हो गए हैं और सब कुछ जो कि है ट्रैक पे जा रहा है, इसीलिए सब खुश हैं। डांस की इस मस्ती में इस सबसे ज्यादा जोश हमें तो नानू में नजर आ रहा है, क्योंकि नानू ऐसा कोई भी स्टेप नहीं है जो छोड़ना चाह रहे हो। फटाफट से जरा देखिए, हर स्टेप को करते हैं और बड़ी बारीकी के साथ डांस को अंजाम देते हैं। खैर घर के सारे जेंट्स खुश हैं, तो वहीं हमें नजर आई मिस्टी भी, जिसके पास शायद अबीर का बलून उड़कर आया और वो पकड़ने आ गई। अब इस सीन को देखकर हम तो ये कह सकते हैं कि ये अबीर का सपना होगा, क्योंकि आजकल वैसे भी उसे मिस्टी के सपने कुछ ज्यादा ही आ रहे हैं। अब क्या करें, शादी का दिन जो करीब आ गया है। मुंबई से कलीम सलमानी के साथ एबीपी न्यूज रिपोर्ट। ये है एबीपी न्यूज, आपको रखे आगे।